हेलो गाइस, नमस्कार। यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं डॉक्टर सुगंजीत सिंह सोलंकी। कई मेरे दोस्तों का मैसेज आया कि हमें होने वाली सर्दी से, खांसी से, जुखाम से कौन सी मान लो अस्थमा जैसी होने वाली दिक्कत से कौन सी सिरप का यूज़ करें। तो आज हम इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते। ये है दोस्तों टोरैक्स सिरप। ये सर्दी में होने वाली खांसी, जुखाम, बलगम, अस्थमा जैसी बीमारियों में यूज़ में आता है। और इसे लेने का तरीका, आप इसे गुनगुने पानी में 10 ml मॉर्निंग एंड इवनिंग ले सकते हो। ये किसी भी मेडिकल स्टोर पे बड़े आसानी से मिल जाता है।